सबसे पहले तो अपने काम से मोहब्बत करो, अपने काम से प्यार करो। ये इसका कोई मुकाबला नहीं है जी, क्योंकि काम से मोहब्बत करने वाला इंसान पहला तो वो कभी बोर नहीं होता, दूसरा वो उसके आउटकम से नहीं उसकी जर्नी से अटैच होता है। मुझे अगर मान लो मनाली घूमने के लिए जाना है, मुझे पहाड़ों में घूमने के लिए जाना है और मैं 10 दिन से मैं मनाली जाऊं, घूमने जाऊं, मैं वहां पहुंच गया, खत्म। अगर मैंने उसकी जर्नी को भी एंजॉय किया, आज मैं पैकिंग कर रहा हूं, आज मैंने कपड़े खरीदे, यार रास्ते में झरना भी आया, पहाड़ भी आए, मैं अगर उसकी जर्नी को एंजॉय कर रहा हूं ना, तो मेरी और हमारी पूरी जिंदगी जर्नी में ही गुजरती है।